जब एक हवाई जहाज पर लगने वाले पेंट का वजन ही 1000 किलो होता है तो फिर हवाई जहाज का टोटल वजन कितना होता होगा एंड इसमें कितने लीटर तेल भरा जा सकता है, चलिए जानते हैं। एक नॉर्मल एरोप्लेन भी 6 बस जितना बड़ा होता है एंड इसके पंखों का फैलाव भी 40 मीटर से अधिक होता है और एक एरोप्लेन की कुल लंबाई 60 से 70 मीटर तक होती है। इतने बड़े हवाई जहाज को चलाने के लिए 1 लाख हॉर्स पावर वाले इंजन की आवश्यकता होती है, जिसमें दुनिया का अभी तक का बनाया हुआ सबसे बड़ा प्लेन एंटोनोव AN-225 मारिया है, जिसके सामने बाकी के प्लेन कुछ भी नहीं। और एक हवाई जहाज में डलने वाले ईंधन का वजन ही 18,000 किलो होता है। वहीं बात करें एक खाली प्लेन की तो उसका वजन 41,000 किलो होता है और जब यह ईंधन और सामान के साथ में उड़ान भरता है तो इसका वजन 80,000 किलो तक हो जाता है।